दोस्तों, इस गांव में एक अमीर व्यक्ति आता है जो इस गेम को जो जीत जाएगा इसे एक चमचमाती हुई वॉशिंग मशीन मिलेगी। यह सुनने के बाद गांव के सभी लोग इकट्ठा हो जाते हैं। गेम का रूल कुछ इस तरह है, जो कोई भी इस बाल को कीक मारकर जली में डाल देगा उसे एक वॉशिंग मशीन मिलेगा। तभी गेम स्टार्ट हो जाता है। लाखों प्रयास करने के बाद कोई भी इस गेम को जीत नहीं पाता। तभी एक गरीब लड़का आता है, सोचने लगता है अगर मैं ये वॉशिंग मशीन जीत जाऊं मेरी माँ बहुत खुश होगी। आपको क्या लगता है ये लड़का वॉशिंग मशीन जीत पाएगा? वह देखने से पहले आप तो हीरो की वीडियो को बहुत लाइक सब्सक्राइब करते हो। आज मैं देखता हूँ अपने पापा हीरो को कितने लोग लाइक सब्सक्राइब करते हैं और कमेंट में आई लव यू पापा लिखते हैं। तभी ये लड़का वॉशिंग मशीन जीत जाता है।